पत्नी ने पति से कहा, सुनो जी, शर्मा जी अपनी पत्नी को हर महीने नया गिफ्ट देते हैं। पति मुस्कुराया और बोला, अच्छा। पत्नी बोली, हाँ, तुम कब दोगे? पति बोला, जैसे ही शर्मा जी अपनी पत्नी मुझे उधार देंगे। एक आदमी होटल में खाना खाकर बिल देने लगा। वेटर बोला, सर 500 रुपये। आदमी बोला, इतना क्यों? वेटर, सर आपने 5 रोटी खाई है। आदमी बोला, रोटी तो 5 थी, लेकिन सब्जी तो एक ही थी, उसका डिस्काउंट। टीचर, पप्पू, अगर तुम्हारे सामने शेर और तुम्हारे एग्जाम पेपर दोनों रख दिए जाए तो पहले किससे भागोगे? पप्पू, सर शेर से नहीं, पेपर से। शेर तो एक बार खाएगा, पेपर पूरी जिंदगी रुलाएगा। पड़ोसी, भाई तुम्हारे घर से रोज हंसी की आवाज आती है। आदमी, हाँ। पड़ोसी, इतना खुश कैसे रहते हो? आदमी, खुश कहाँ रहते हैं, मैं गलती करता हूँ, बीबी बेलन उठाती है, अगर लग गया तो वो हंसती है, बच गया तो मैं। एक आदमी नया नया मोहल्ले में रहने आया। सुबह सुबह उसने देखा कि सामने वाले घर से रोज चिल्लाने की आवाज़ आती है। उसने पड़ोसी से पूछा, भाई साहब सब ठीक तो है? पड़ोसी बोला, हाँ बिल्कुल। आदमी ने कहा, फिर रोज इतनी आवाज़ें क्यों आती हैं? पड़ोसी हंसकर बोला, कुछ नहीं, मेरी पत्नी मुझे योग सिखाती है। आदमी हैरान होकर बोला, योग में इतने चिल्लाने की क्या ज़रूरत है? पड़ोसी मुस्कुराया, वो योग नहीं तो योग है, तू ये कर, तू वो कर, तू अभी बाजार जा, तू गैस बंद कर, और मैं पिछले 12 साल से यही योग कर रहा हूँ।